ये गाड़ी जो है बहुत गंदा इंजन है, पूरी वीडियो नहीं, इसलिए खोल दिया। अब इसको जो है बांधने की वीडियो दिखाएंगे। गंदा बहुत इंजन है इसलिए हमने वीडियो डाली नहीं। और जो है ये क्या नाम है, क्लच की जो है इसकी आलसी लीक कर गई थी। इसका इंजन जो सीज हो गया था, क्या वजह थी सीज होने की, इसकी क्लच की आलसी लीक हो गई थी इसलिए सीज हो गया था इंजन। अब कस्टमर जो है सर्विस कराए, सर्विस कराने ऑयल डलाए, अपना थोड़ा गया गए तो सारा ऑयल बह गया और बहने के बाद सीज हो गया। तो इस चीज़ पर ध्यान देना चाहिए। चलिए इसका प्रोसेस हम चालू करते हैं, बाकी बात सब छोड़ते हुए प्रोसेस। पहला सबसे प्रोसेस देखिए, ऑयल पंप का जो है, ये ऑयल पंप का जाली है। जो ऑयल पंप यहाँ से ऑयल उठाता है, जो एकदम क्लीन करके देखिए, एकदम साफ सुथरे करके। ये कैसे लगेगी देखिए, इधर पतला मुँह इधर मोटा मुँह है। ये तो ये आपकी इधर लगेगी, ये ऐसे जाएगी, ये आपको दिख रहा है, ये इसमें जाएगी। ठीक, पहला प्रोसेस वो है इसका नट। टाइमिंग चेंज का पैड सही था, देखिए पैड एकदम इसका सही दिख रहा होगा आपको, एकदम पैड सही है, इसलिए पैड हमने बदला नहीं है। ठीक है, तो गाड़ी सीज हो गई थी ना, ख़राब हो गया होता तो मतलब ऐसे होता तो इंजन तो दिक्कत, सीज हो गई थी हमें। सीज मतलब इंजन जाए सीज हो गई, सब सर्विस कराई कहीं पर सीज हो गई। अब इसका दूसरा प्रोसेस जो आपका यहाँ पर जो है, ऑयल हमने लिक्विड कर लिया है यहाँ पर, मतलब ऑयलिंग थोड़ा ऑयल डाल लीजिए। अब देखिए इसका जो टाइमिंग चेंज पहले इसमें डाली जाती है। सबसे पहले टाइमिंग चेंज, सबसे पहले टाइमिंग चेंज जो है, तो टाइमिंग चेंज जो है थोड़ा सा जो है उसको ऐसे मिलेंगे, इस तरह फ्रेम लगाने में दिक्कत ना हो। टाइमिंग चेंज को पहले साइड से रख लीजिए, उसके बाद इसमें लिक्विड यहाँ थोड़ा लगा लीजिए फेस में। यहाँ फेस में लगाने से क्रैंक यहाँ थोड़ा ऑयल डाल लीजिए, थोड़ा यहाँ पर डाल लीजिए, थोड़ा गियर पर डाल लीजिए। उसके बाद यहाँ ऐसे मतलब कुछ होता नहीं है, उसको क्रैंक जो ठोकिए नहीं, तो क्रैंक जो ठोकनी नहीं चाहिए। जो है ठोकिए नहीं, हम इसको जो है ऐसे फिट करेंगे, ठोके ढाके नहीं क्रैंक हो जाता है। ये ठोकना क्रैंक की बैठ गई है। उसके बाद जो है ये जो है ब्लेड से थोड़ा सा तो साफ कर लीजिए, पैकिंग तो लगती नहीं है, ये हो गया। उसके बाद देखिए ये जो है इसमें दो डाबल होती है, एक डाबल ये लगी है, ठीक है, दिख रहा है आपको, एक डाबल ये लगी है, दो डाबल इसमें होती है। इसमें भी हमने आरी ब्लेड का फेस मार लिया। दूसरा प्रोसेस जो आपका है, इसमें पैकिंग तो लगती ही नहीं है ना, बॉन्ड इंजन टेस्ट आप इसमें लगा सकते हैं थोड़ा। पेस्ट जो देखिए लग गया, तो 2 मिनट खाली पेस्ट सूखने दीजिए, 2 मिनट, पैकिंग का रियल बन जाता है इसमें, इसीलिए। इसका देखिए इसमें आलसी हमने लगा दी है। इसकी आलसी जो है इधर से नहीं लगती है, इसकी आलसी इधर से नहीं लगती, इसकी आलसी जो इधर से लगती है, इधर से। वो ये पल्ले का देख रहे हैं, और ये आलसी का दोनों का फेस बराबर होना चाहिए यहाँ पर। आज हमने लगा दी है। उसके बाद इसमें हल्का सा लिक्विड कर लीजिए ऑयल का इस पर, और हल्का सा स्प्रे कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आलसी थोड़ी फंसती है ना, इसीलिए इसकी आलसी इसके अंदर से लगती है, यहाँ अंदर से, इस साइड से नहीं लगती है आलसी इसमें। तो देखिए यहाँ पर लग गया, इधर लग गया। इसमें देखिए 2 डाबल होती है, एक डाबल ये लगी है इसकी, एक डाबल ये लगी है। इसमें और पैकिंग नहीं लगती और कुछ नहीं, क्रैंक और बस कुछ नहीं लगता। ठीक है, अभी देखिए पल्ले में ज़्यादा नहीं, यहाँ पर क्रैंक में भी ऑयल लगा लिया, आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर आलसी में यहाँ पर थोड़ा ऑयल लगा लिया। आलसी यहाँ से नहीं लगती, इसकी यहाँ से लगती है, कुछ नहीं है। देखिए बैठ गया। देखिए इसमें कितने बोल्ट होते हैं, 1 2 3 4 8 बोल्ट होते हैं। 4 एक जैसे होते हैं, 3 एक जैसे होते हैं, एक बड़ा होता है। वो पहला प्रोसेसर आपका यहाँ लगेगा,
बाकी आपके यहाँ लगेंगे, एक यहाँ लगेंगे, ठीक है। उसके बाद आपका एक यहाँ लगेगा, बाकी आपके यहाँ लगेंगे, ये है, ये है और ये है। यहाँ प्लेट लगेगी, ठीक है। यहाँ कहाँ, यहाँ प्लेट लगेगी, ठीक है। ये बाद में लगेंगे, प्लेट लगेगी। साइड करेंगे, पहले कर दिए, फिर इधर कर दिए, फिर इधर का कैसे दिए, फिर इधर का कैसे आगे का देखिए इसका प्रोसेस। ये पिन है, ये पिन कटी नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना आपको। ये देखिए सही है पिन। और उसका खांचा मालूम ही है, देखिए इसमें खांचा होता है, उसी साइड पे बैठता है, उसी साइड पे खांचा बैठता है। और ये जो पंखे देखिए घूमता है, ये ऑयल भी चढ़ता है ऊपर, ठीक है। इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल लिया करेंगे, देखिए, ठीक है। ऑयल डाल के थोड़ा सा ये देखिए, घाल देख रहा ऊपर आए, इधर उधर फेंकेगा, इधर का इधर फैलेगा। उसके बाद देखिए इसमें जो है 2 डावल लगती है, ये 2 डावल आपको दिख रही हैं, इसमें 2 डावल लगती है यहाँ पर, ये कर दो, ये 2 डावल बस फिर आप इसको निकाल लीजिए। इसका ये ऐसे करके ये डायरेक्ट, ठीक है। देखिए इसके 2 बोल्ट होते हैं इसमें ऑयल पंप के, ठीक है। ये 2 इसको दर कसिए और क्या से इसको दर कसिए बराबर से। ये जो है इसमें बैठता है, ये देखिए, ठीक है। ये खांचा है, खांचा समझिएगा, ये जो से करेंगे उसमें ये बैठ जाता है, जैसे बैठ गया, जैसे देखिए चल रहा है, देखिए, ठीक है। एकदम पे इसमें बैठनी चाहिए गरारी में। उसके बाद ये हल्का इसमें ओरिंग लगी है, इसमें ओरिंग देखिए इसकी सही है, कहीं से लीकेज जगह कुछ नहीं इधर से, इसलिए ये देखिए ओरिंग में थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिए। इसको ऐसे करके पुश कर दीजिए। ये देखिए 2 बोल्ट है, एक छोटा एक बड़ा। ये बोल्ट एक पल्ले में लगता है, उधर बाकी इसका सेंटर का बराबर मिला लीजिए। ये बोल्ट इधर लगता है, बड़ा वाला, छोटा इधर लगता है। हल्का सा इधर, हल्का सा इधर, देखिए इसमें आइलेट वाशर होना चाहिए, एक आइलेट और एक वाशर। ये ज़रूरी चेक कर लीजिए, वाशर लगना जरूरी होना चाहिए। ये जो है उसको आइलेट और वाशर जरूरी चेक कर लीजिए। फिर कभी ये होता है आदमी इंजन चला देता, आइलेट पर ध्यान नहीं दे पाता। ये देखिए क्लच के आयल से जो इसका इंजन सीज हुआ था, इस आयल से के हमारा सीज हुआ था। तो बढ़िया से एकदम लिक्विड कर लीजिए, आयल लगा लीजिए, इसमें हल्के से फेस में ऑयल लगा दीजिए। ये जो हल्के हाथ से ऐसे करके कोई ठोका नहीं, कोई सब हल्का नहीं, इसको अच्छी से घुमा लिएगा। घुमाने से हाथ से बराबर बढ़ जाता है, जैसे ऐसे घुमा था ये ऐसे करिए, हाँ हल्का सा यहाँ से पुश कर दीजिए इससे। देखिए ये ऐसे करके पुश करने से मार के बैठे तो हल्की सी रबड़ वाली हथौड़ी, तो ये हल्का हल्का भी ऐसे ना मारिएगा, अंदर इसका फेस पे जरा ऐसे ऐसे ये देखिए एकदम बराबर फेस आया है, दिख रहा आपको, एकदम बराबर, ना ऊपर ना नीचे, जरा सा हाथ से बराबर बैठ गई है। अब ये देखिए एक्टिवा और 125 में क्या फ़र्क है पत्ती में। एक्टिवा में यहाँ पर 2 खांचे होते हैं, इसमें देखिए 4 खांचे होते हैं, तो बोर्ड इधर इधर लगते हैं। ये जो है देख रहे हैं, ये ऐसे ही रहता है। ये देखिए ऊपर उल्टा नीचे कुछ नहीं होता है, इसको ऐसे भी लगा दीजिए, ऐसे भी लगा दीजिए, ऐसे इसको उल्टा नीचे, उल्टा और सीधा कुछ नहीं होता। अच्छा 2 बोल्ट लगेंगे, बोल्ट का नाप देखिए आप, ये लगते हैं 2 बोल्ट सेम। देखिए पत्ती आपकी लगी गई है। अब ये सब प्रोसेस आगे क्लच का, तो 6 गोलियाँ क्लच की होती है, ठीक है। ग्रिस लगानी नहीं है तो हल्का थोड़ी लिक्विड कर लीजिएगा। लिक्विड काहे के लिए, ये बेल्ट को बैलेंस टाइट करने के लिए होता है। टाइट करने के लिए क्या है, ये गोली आपकी जो ये इस साइड पर लगेगी, इधर इस साइड पर, ये मुझे ना इस साइड पर 1 2
3 4 6 देखिए। हाँ सब इसी साइड राउंड कर रहे हैं। और ये बेल्ट को देखो इसमें क्लियर होता है कि देखिए इसमें लग गया। इस साइड पे सब रहते हैं, ये देखिए ठीक है। और ये बेल्ट को ऐसे टाइट करते हैं, ये थोड़ा सा जब ऐसे जाता है, ये ऐसे जब स्पीड से होता है क्रैंक नाचती थी, ये स्पीड से रोलर इधर आता है इसे, तभी इसकी बेल्ट ये ऐसे बाहर आता है। ये देख रहे हैं, ये तो बाहर आने का मकसद है कि ये सही है। ये इसके 4 काजू खाने वाले नहीं है, वो लगाने वाले हैं। ये देखिए इसका उल्टा सीधा भी होता है, ये इधर रहता है। ये देखिए 3 काजू होता है। उसकी जो आपकी ये रोलर प्लेट है, ये रोलर जब स्पीड से नाचते हैं, जब घूमते हैं तो ये चीज़, ये प्लेट ऐसे ऊपर आती है। जब ये प्लेट ऊपर आती है तो ये प्लेट बाहर आती है, इससे बेल्ट जो टाइट नहीं होती है इससे। जैसे ये आपका देख रहे हैं, ये ऐसे होता है रोलर, ऐसे ऐसे करते हैं, ये तो अपनी जगह रहता है, प्लेट ये अंदर बाहर होती है, इसी से बेल्ट टाइट होती है। ठीक है ना, इसको क्या दिया है, बेल्ट देखिए सही है, ज़्यादा वो नहीं है, बेल्ट सही है, लेकिन सीज हुआ है, बेल्ट इसकी सही है। ठीक है, दूसरा पोर्शन आपके लिए गियर है, ये पोर्शन ये इसका गियर है। खांचे बैठना चाहिए, खांचे बैठा सब ये बात ये जो है रेगमाल मान लीजिए, पूरी वीडियो ऊपर ग्रेसिंग सब हो चुकी है, पूरी कार्य की वीडियो में आपको बाद में है कैसे पूरी ग्रेसिंग हो गई, तो बाकी ठीक है। ये जो है आप रेगमाल लगा लीजिए यहाँ पर हल्का हल्का। जैसे ब्रेक शू ब्रेक लगने के लिए होते हैं, ये भगाने के लिए पिकअप के लिए सीखना होगा तो वीडियो पकड़ता है, मुखा बन रहेगा तो कटोरे पकड़ेगा। जैसे ब्रेक लगने का ड्रम होता है, समझिए वैसे ही काम करता है ड्रम, और पिकअप करने के लिए इसमें भी रेगमाल आप मान लीजिए। यहाँ पर मेरी बहुत सी जगह बैरिंग है, यहाँ पर उसके थोड़ा सा अंदर भी कर देना चाहिए। इसको जो है वैसे करना, इसको इस तरह से दबा के रेगमाल लग गया है। ये कटोरा ये बड़ा वासा जल लगता है, ये 19 नंबर लगता है। हो गया चाहिए छोटा रोटी बना लेनी है, काम करने वाला। और ये जो है ऐसे दोनों हाथों में करना, कुछ नहीं सपोर्ट है, कुछ नहीं, अकेले कर सकते हैं। टाइट हो, उसके बाद ये हांडा का प्लस गुटका हांडा का है, यहाँ लगाने के लिए टाइट कर लिया। देख रहे बिल्कुल पकड़ गया, इसमें से पकड़ के सामान ये जो ये सब पकड़ के उठा यहाँ पर, ये हाथ यहाँ पर टाइट हो गया। ये सब टाइट हो गया, बेल्ट ले लिया अभी। ये देखिए अभी तुमने हल्की से भी देखिए क्रेन घूमेगी तो देखिए बेल्ट अभी टाइट हो जाएगी। ये देखिए टाइट हुई बेल्ट, ये देखिए ये इसका प्रोसेसर है। जो और देना था तो और बेल्ट ये बेल्ट कितनी टाइट होगी, बेल्ट कितनी लगेगी, मतलब जितनी स्पीड से नाचता है उतनी तेज ये रोलर प्लेट बाहर आती है और ये छोटी होती है। देखिए फिर देखिए इसका ये देखिए ये इसका काम है। ये देखिए टाइट हो गया। और दूसरा काम इसका प्रोसेसर आपको विंटेज मतलब विंटेज कैप भी बोलते हैं और मंदिर भी बोलते हैं इसको। ठीक है, इसमें थोड़ा सा हल्का सा लगा लीजिए लिक्विड ऑयल, हल्का से। ये देखिए फिर हल्का हल्का ऑयल लगा लीजिए, लगा लीजिए ऑयल लगा लीजिए। यहाँ पर वासा लगता है किसी से, इसलिए इसमें वासा गायब पड़ गया, 2 वासा लगते हैं, नहीं मैंने एकदम पतले से।
ये और ये देखो ये प्रिंटर ये हो गया इसका पल्ला आपका। बिल्कुल देखिए पल्ला बहुत गंदा था, लेकिन दिखाई नहीं, पल्ला बहुत गंदा था। इसमें जो है साइडों में यहाँ पर ग्रीस लगा लीजिए, यहाँ पर। ये देखिए अब इसका प्रोसेस चालू करते हैं यहाँ का, ठीक है। तो इसमें जो है थोड़ी सी ग्रीस लगा लेनी चाहिए अब दांतों में, इसकी ग्रीस जो है दांतों में इसको ऐसे करके यहाँ पर ये ग्रीस यहाँ पर ज़रूरी लगाना। ऑयल तो लगा नहीं सकते कि ऑयल जो है यहाँ से बह जाए, ग्रीस थोड़े दिन टिकी रहेगी। इतने हिस्से में लग जाए कोई दिक्कत है कि इतने हिस्से में किक काम करती है, ज़्यादा ज़रूरत नहीं है लगाने की। यहाँ पर तो यहाँ पर ग्रीस लगा दीजिए, ठीक है। प्रिंटर का लॉक थोड़ा सा इसको जो निकालने का हल्का सा पुश कर लेना चाहिए, हल्का सा, बिल्कुल हल्का सा। इसमें तो ग्रीस लगा दीजिए, ठीक है। ये लॉक में उल्टा सीधा होता है, ये ऐसे नहीं लगेगा, ये सीट नीचे नहीं जाएगी, ये सीट ऐसे आएगी, समझे, ये ऐसे रहेगी। यहाँ पर भी हल्की सी ग्रीस लगा लीजिए दांतों को, यहाँ लगा लीजिए ग्रीस लग जाएगी, ज़्यादा से कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। उसके लॉक के बाद यहाँ पर हल्का सा ऑयल डालिए, इसको घुमा लीजिए, थोड़ा सा ऑयल डालिए। ये आपका जो प्रोसेस किक पर जो है, देखिए पहले किक आपकी बिना प्रिंटर लगाए या बिना किक अच्छे लगा देखिए कहाँ जा रही है, देख रहे हैं। तो जैसे करके इसको हल्का सा ऐसे करिए, यहाँ पर ऐसे करके ऐसे रखें, ठीक है। ये है, ठीक है। लगा था अपने पास से वाशर लगा रहे, किसी मिस्त्री से वाशर गायब कर दिया था, तो इसमें वाशर लगा रही है। देखिए यहाँ पर एक वाशर लगता है, इस वाशर को जो है पहले लगाने पहले यहाँ पर रखना चाहिए वाशर, यहाँ लगाने टाइम पे। उसके बाद ये जो है वाशर ये जो नीचे ऐसे रखिएगा, ये ऐसे काम हो गया, ठीक है। उसके बाद ये रबड़ यहाँ लगती है, बहुत ज़रूरी है क्योंकि विंटेज कैप को मंदिर को दबाती है, यहाँ बहुत ज़रूरी है। इसको ऐसे लगा दीजिए, तो लूज हो तो यहाँ पर एक फेविक्विक, एक बूंद फेविक्विक डाल दीजिए, लूज हो तो जैसे आपकी जो है एक फेविक्विक एक बूंद खाली, लूज हो तो ना हो लूज लगा देखिए, एक बूंद, एक ही बूंद बहुत काफ़ी है इसके लिए, ज़्यादा कर दीजिए बस। तो यहाँ पर लगा दीजिए, बहुत ज़रूरी लगाना, ये लगा गया तो विंटेज मंदिर जो कैप जो होती है उसको दबाती है ये, ठीक। ये प्रोसेस आपका हो गया पूरा। उसके बाद ये देखिए आप पत्ती, ये पत्ती आपको तो पता ही, पत्ती लगाना कुछ हुआ नहीं है, ठीक है। पत्ती आपकी बैठ गई, इसमें देखिए उल्टा इसमें होता है, देखिए ये खांचा इधर आता है, ये खांचा इधर आता है, ठीक है। ये आपके 5 बोल्ट हैं, तो आपको पता ही है, बस यहाँ वीडियो में रोक रहा है। ये जो 4 फेस 5 फेस करने का ये लॉक कर देना चाहिए, देख रहे ये इसका सिटिंग भी दी, मतलब दिक्कत ना करने देगा, ये आराम से हो रहा है नॉक क्लास को। देखिए ये देखिए ये भी हो गया सबका, मतलब प्रोसेस भी एकदम क्लियर। ये देखिए ये 5 का इसमें है, बोल्ट जो है खुले नहीं, खुल के जो उसमें आवाज़ है ना, इसमें क्या नाम है आपकी बेल्ट एंड तरीके में आ गया, इसलिए लॉक करने दिए, ठीक है। आगे तो आपको बताइए पल्ला टक्कर का रबड़ जरूरी है, ये इसका प्रोसेस खत्म हो गया। वो नंबर कर लीजिए, आगे मैग्नेट साइड का हिस्सा हो गया। मैग्नेट साइड पर देखिए मैग्नेट में, या मोटर भी इसी में से जुड़ी रहती है, लेकिन इसको अलग अलग करते नहीं, इसी में रहती है। और ये मैग्नेट धुली नहीं जाती, कोई फिर ज़्यादा धुली नहीं जाती, ना इसको पेट्रोल से धुलिए, ना इसको पानी से, ना किसी चीज़ से ना धुलिए। बस इसमें जो है अब देखिए मोटर देखिए यहाँ पर ओरिंग लगी होनी चाहिए, इसलिए हो रही है पानी ना जाए अंदर, इसलिए ये ओरिंग यहाँ लगी होनी चाहिए मोटर, देख रहे हैं। यहाँ पर हल्का सा लिक्विड कर लीजिए, ऑयल लगा लीजिए, ठीक है। इसको हल्का सा लिक्विड करके ऑयल लगा लीजिए यहाँ पर, और ये देखिए मोटर ये ऐसे लगेगी, ये जो है यहाँ पर लगे, यहाँ फेस पे भी हल्का सा ऑयल लगा लीजिए, ये जो है ये देखिए मोटर बैठ गई है। इसके देखिए ये कॉल प्लेट के बोल्ट हैं, ये कॉल प्लेट का बोल्ट देख सकते हैं, देखिए ये 2 कॉल प्लेट के बोल्ट हैं, ये 2 मैग्नेट ये जो है चल मोटर के हैं, ठीक है। ये देखिए सेम बोल्ट लगते हैं,
ये अर्थिंग इस तरफ लगती है। ये देखिए बराबर से दोनों, पहले बराबर से दोनों हल्के हल्के ऐसा कर लीजिए, बराबर से एकदम। बैल मोटर भी टेढ़ी बड़ी हल्की होगी तो समझ लीजिए बिंटेक में और उसमें क्रेंक में असर आता है। ये हल्की हल्की दोनों हाथों से, ठीक है। ये देखिए इधर ये हो गया बराबर। तो ये बता था कि मोटर टेढ़ी बड़ी होगी तो दिक्कत करेगी। ये देखिए इतनी हो गया। दूसरा प्रोसेस का मैग्नेट प्लेट का, ये देखिए इसमें थोड़ा सा रेगमाल लगा लेना चाहिए। यहाँ पर थोड़ा सा रेगमाल, यहाँ पर थोड़ा रेगमाल लगा लेना चाहिए। ये हल्का सा कार्बन आ जाती है तो यहाँ पर हल्का सा रेगमाल लगा लेना चाहिए, ये ज़रूरी रहता है। देखिए लेकिन पहले कैसा था, देखिए थोड़ा सा चमक आई इसमें, देखिए ज़्यादा नहीं, हल्का फुल्का देखिए, ठीक है। तो ये जो है हिस्सा, ये हिस्सा इस साइड रहेगा। देखिए पहला सबसे प्रोसेस ये आप पहले इसको फंसाइए। देखिए इसमें भी वो होता है तो उसको ऐसे लगाइए। देखिए इसमें है, ये ऐसे लगेगा, यहाँ पर पहले बैठेगा पहला प्रोसेस। उसके बाद ये देख रहे हैं, ये जो है यहाँ से ऐसे करके सपोर्ट करके गिरेगा। देख रहे ये एकदम ऐसे रहेगा, ऐसे ये साइड, नीचे साइड में आपका ये आ गया। ये देख रहे हैं पत्ती लगती है यहाँ पर, इसलिए ऊपर ना है तार के लिए पत्ती लगती है। देख रहे हैं ये पूरा यहाँ ऐसे फंसता है। देख रहे हैं ये दो बोल इसके, ये खाली इसको फंसाइए अभी खाली। जब तक इसको सेंटर करेंगे नहीं फंसेगा नहीं, इसलिए आगे पीछे करके फंसा लीजिए। जब फंस गए उसके बाद ये जो है ये पत्ती जो देखिए ऐसे नहीं जाएगी, ये आ रही है, ये ऊपर नहीं रहेगी ऐसे लगने पे, ऊपर हिस्सा आ रहा है, ये ऊपर नीचे हिस्सा रहना चाहिए। ये देख रहे हैं आप, ये इसलिए होता है पत्ती होती है तार है इसका पिकअप कॉइल का, वो तार टेस्ट ना हो मैग्नेट होती है। अब ये तार जरूर देख लीजिए, तो तार में टेस्ट तो नहीं आता यहाँ पे, दब तो नहीं रहा कहीं तार, ये जरूरी देख लिया करिए। ये सब चीज़ है, ठीक है। दब रहा हो तो पेचकस से लेके थोड़ा थोड़ा नीचे कर दीजिए उसको। ये जो है आपको होगा उसके बाद देखिए ये है, इस पत्ती में भी उल्टा सीधा होता है। ये पत्ती कैसे लगेगी, देखिए इस तरफ पत्ती में धार है, इस तरफ ये तरफ धार होती है, वाला हिस्सा जो है ऊपर आना चाहिए, ये चिकने वाला हिस्सा नीचे। देखिए यहाँ से वायरिंग आई है, तो ये सब वायरिंग चेक कर लीजिए, दब तो नहीं लगी है। देखिए ये 5 नंबर का बोर्ड एलंकी का लगता है, ये वायरिंग ऊपर ना है, इसीलिए मैग्नेट से कटे नहीं इसके। एलंकी बोल्ट जो है उसको पहले पत्ती को आराम से ऐसे रोक के रखना चाहिए, तो ये जो पत्ती नीचे ना आए, ऊपर ही रहता है एकदम बराबर। क्या रही दिख रही है आपको, ये ऊपर आपको बताइए जो ओवरऑल चीज़ दिख रही कटे हुए, यहाँ पे ऊपर करना है, इसको नीचे नहीं करना। ये 5 नंबर बोल्ट को एलंकी बोल्ट तो कर दीजिए, ये भी नहीं करता तो हल्के हल्के प्रोसेस से पहले ये कर दीजिए, ये हल्के हाथ से, ज़्यादा हाँ पकड़ना नहीं है इसको, भी बहुत नाजुक बोल होते हैं इसके, मतलब नाजुक चूड़ी खराब होती है बोल भी टूट सकता है, ज़्यादा चूड़ी खराब होती है बोल नहीं टूटता इसको। ये बराबर से इसको भी जो होता है ऐसे बराबर दोनों तरफ से करिए, और खास कर से वायरिंग कहीं ना दबे, इस पर बहुत ध्यान दीजिएगा, फोकस सबसे ज़्यादा इस पर बांधने के टाइम पर, वायरिंग ना दबे। ये आपका हो गया। अब आइए वाली मैग्नेट बांधना। मैग्नेट हम धुलते नहीं है, सिर्फ हम मैग्नेट जो है साफ़ करते कपड़े से। जब आधा ज़्यादा गिरी जब भरा होगा आयल लीक करता है तब से तब गंदा तब धुलते नहीं, धुलते हैं। देखिए इसके लिए, और इसकी चाबी देखिए इसमें लगी है, ज़्यादा लगी मिलती है गाड़ी, बहुत ही कम जो है चाबी इसकी हटती है। देखिए इसमें लगी चाबी, ठीक है। इसको चाबी में यहाँ पर हल्का सा जो है आयल लगा लीजिए, ठीक है। तो हल्का सा यहाँ पर चाबी पर आयल लगा लीजिए, बैठने में दिक्कत ना हो। ये देखिए चाबी ऊपर है, और ये देखिए खांचा, देखा आपको ये चाबी लगी है यहाँ पर, ये देखिए, और ये खांचा है एकदम, देखिए एकदम आस्ते से हल्का सा, ये देखिए ज़्यादा हो तो चेक करने के लिए क्रैंक कस के पकड़ लीजिए और जब घुमाइए घूमेगा नहीं, देखिए, ठीक है। ये आपका प्रोसेस हो गया। इसमें आपको बताइए कि वाशर आपका है, ये वाशर होता है इसका 14 नंबर नट, ठीक। किसी क्या होता है इस मैग्नेट में अंदर खांचे होते हैं, उसमें कॉल पर खड़ा देते, तो इसलिए देखिए इसमें कोई है नहीं अंदर, तो इसे कोई इससे दिक्कत नहीं। अब इधर भी लगा ले क्योंकि इधर वाला ऐसा जगह नहीं, मोटा है जगह पतला है ऐसी, तो ये अपना ऐसे लगा दिए। तो कभी भी जिसमें कॉलपेट यहाँ से दिख रही है तो उसमें खास कर ध्यान दिए कि ये चिमटा अंदर ना जाए। देखो सपोर्ट से क्रैंक में सपोर्ट लगा, हल्का सा कस लीजिए, बाकी तो मेरे को देखिए सपोर्ट है, तो इसमें कस लेंगे से
देखिए ये मैंने कस दिया है। पहला काम इसमें जो है ऑयल गेज लगा ली यूँ। अब इसको डालना चाहेंगे तो बोल्ट तो नहीं गिरेगा है, और इसलिए सर भैया लगा लो, वो बेटर है कि बोल्ट पर घुस जाए। ऑयल गेज आराम से इसमें लगा लीजिए। और इसमें जो ऑयल गेज बहुत आस्ते वैसे कभी ऑयल गेज में टेढ़ा लग जाता है, ठीक है। ये देखिए लग गया, इसलिए लगवाया कि नट बोल्ट आंधी उसको जैसे वैसे लगा रहे हैं एकदम से बोल्ट नहीं गिर जाए इसके अंदर, इसलिए हमने लगा दिया पहले। ये देखिए इसके फ़ैन के 3 बोल्ट हैं, सेम होते हैं 3 बोल्ट। और इसमें तो कोई वो नहीं होता कि इसमें खांचा खुद ही एकदम बैठता है, इसमें कोई ऐसे करने की जरूरत नहीं। देखिए खांचा बैठ गया, देखिए इधर नहीं बैठेगा, ठीक है, इधर नहीं बैठे, इधर नहीं बैठे, समझो कुछ होता नहीं है। ऐसे भी लगा दिए। देखिए 3 बोल्ट इसका ही है, ये 2 3 तो बराबर से सब बोल्ट कस लीजिए। इसमें इतना कसे बस लिमिट भर है, ज़्यादा कसने की कोई ज़रूरत नहीं है, लिमिट भर हो जाए बस, कोई दिक्कत नहीं है। और ज़्यादा आपको सपोर्ट इसमें लगाना है तो कुछ नहीं, करेंगे में सपोर्ट नहीं, खाली एक पेज कर लेगा, इसे जो है लगा लीजिएगा। ये देखिए इसकी टाइमिंग देखिए, ये पल्ले में देखा निशान है, ये आपको ये दिख रहा है ये। और ये देखिए यहाँ पर जो है इसका निशान है, ये टाप का इतना नहीं है, मतलब कैमरे में नहीं आ रहा होगा आपको, इसमें थोड़ा सा जो ऐसे घिस लीजिए हल्का फुल्का बस इसके लिए। बाकी आपको पक्का दिखाने के लिए देखिए मार कर रहे हैं, दिखता नहीं है, मतलब आपको दिखाने के लिए। देखिए बिंदी यहाँ पर 3 देख रहे हैं, 1 2 3, ये नीचे वाली बिंदी आप देख रहे हैं, इसी के पास ये है, ठीक है। ये मतलब पूरा ये 3 बिंदी के 1 2 3 जो इधर से 2 छोड़ के नीचे में बिंदी थी, जो उसकी नोक ऊपर ये देखिए यहाँ पर आएगी सीधे ये टाइमिंग इसकी, ठीक है। आपको ये मेरा मकसद बताने का, 1 2 3 ये बिंदी दिख रही, इसमें लिखी यहाँ पर टाइमिंग है, ठीक है। आगे देखिए वॉशिंग करने के बाद इसमें देखिए ऑयल नहीं लगाया था, मेरा दिखाने का मकसद ये था देखिए जंग लग जाए, इसलिए धुलते तुरंत में ऑयल लगाना चाहिए, ठीक है। ये देखिए इसमें ऑयल लगाना चाहिए, आपको दिख रहा है, ज़रूरी ऑयल लगाना, नहीं तो जंग लग जाएगा। लग गया इसमें, आपको दिखाने नहीं, तुरंत धुलने का तुरंत इसमें ऑयल लगाइए। ये एक डोर है कार्बोरेटर साइड का, ये सिलेंसर साइड का आपका, ठीक है। ये आपकी ऑयल रिंग है, जाली रिंग, इसमें लोग बनाते हैं M बनाते हैं, W बनाते हैं, इसमें कुछ भी बनाने से कोई दिक्कत नहीं। ये आपका जो है ये डॉटर रहना चाहिए कार्बोरेटर साइड पे। ये देखिए M और W से कोई मतलब नहीं है, बस देखिए पहले भी मैं इसकी वीडियो डाल रखी है अपनी, वो थी बाइक की, ये स्कूटी की है। आपको ये लगता है कि बाइक में दूसरी स्कूटी में, इसलिए हम दोबारा आपको वीडियो दिखा रहे हैं। ये जो है M और W कोई मतलब नहीं। अब ये आगे दूसरी रिंग आपकी, इसमें जो है टेम्पर देखना चाहिए, जैसे ये है, जैसे ये देखिए ये नीचे जा रही है, ठीक है। अब इसको नीचे लगा दीजिए, ऊपर से कोई दिक्कत नहीं, मतलब ये दबाव बनाती है रिंग का, ये नीचे रिंग का, ये आपकी यहाँ पर आ जाएगी इस साइड को, दिख रहा है आपको, बहुत आराम से आस्ते से, कुछ इसमें नहीं होता है। ये देखिए ये लगा दी आपको, देखिए इसकी रिंग इधर आ गई है उसकी। ये थोड़ी इधर भी हो जाए, ये थोड़ी इधर भी हो जाए तो कोई सी दिक्कत बात नहीं है। देखिए आपकी रिंग यहाँ बैठ गई है, ये आपकी तीसरी रिंग है। ऑयल जाली वाली जो रिंग होती है उसे बगल अगल बगल लगती है, तो ऊपर नीचे इसका जो टेम्परेचर है रिंग किधर जा रहा है, तो उसी ये हमारी दबाव बनाती है, रिंग में घूमे ना। ये है जैसे ये है तो उसको ऐसे घुमा के लगा दीजिए, रिंग से दबेती है। ये आपकी जो इस साइड बैठेगी, थोड़ा सा इसको छोड़ के इधर बैठेगी, थोड़ा सा इधर, और देखिए नीचे लगी है, तो नीचे भी देखिए यहाँ पे तेज ज़्यादा रहती है तो ऑयल छोड़ने का वो रहता है, इसलिए इसको लगाइए नीचे साइड पे लगी है। ये देखिए इससे पहले मेरी वीडियो पड़ी है इसमें बाइक में, आप सोचेंगे बाइक में दूसरी डाल रहे हैं और इसमें दूसरी, ऐसा नहीं, हम सब सेम डालते हैं। देखिए ये थोड़ा सा ऊपर है, इधर चली गया कोई दिक्कत नहीं, इधर है। तो ये वाली रिंग थोड़ा सा जो इस रिंग का जो आप है इधर नहीं आने दी, थोड़ा सा इसको इधर कर लिया करिए। देखिए नीचे साइड पे, ये नीचे साइड पे थोड़ी सी रिंग जो है इधर कर लीजिए, इसे देख रहे हैं, थोड़ा हमने इधर कर दिया इसको, इसका गैप हमने इधर लगा दिया, तो ठीक है, देख रहे हैं आप नीचे, इसका थोड़ा इधर भी हो जाए, इधर उधर तो कोई दिक्कत नहीं। देखिए ऊपर है ये, इससे कोई मतलब नहीं। ये आगे आपकी टॉप 2, अभी टॉप 2 कहाँ डालेंगे, देखिए आपकी यहाँ पर हमने डाल दी ऑयल रिंग, मतलब जाली वाली, तो MW से कोई मतलब नहीं है। दूसरी रिंग आपकी देखिए ऊपर पड़ी है, तीसरी रिंग आपकी नीचे पड़ी है, तो टॉप 2 आ गई। अब टॉप 2 आपकी जो है इधर आएगी एग्जॉस्ट साइड पे, सिलेंसर साइड पे। देखिए टॉप 2 दिख रही है आपको, ये टॉप 2 है,
ये आएगा एग्जॉस्ट साइड की, देख रहे हैं, एक कार्बेटर साइज का इंडोर टैग पे, ठीक है। एग्जॉस्ट साइलेंसर साइड टॉप 2 आपकी नीचे वाले में आएगी। ये देखिए, ये हर गाड़ी में हम रिंग ऐसे ही डालते हैं। उस टाइम तो वीडियो में शॉर्ट डाली थी एक हमने दिखाने के लिए, मतलब आपको ये लगेगा तो स्कूटी में अलग पड़ती है, बाइक में लगी है। ये किलो 125 है, ठीक है। ये देखिए, देखिए सिलेंसर साइड पे होगी टॉप 2। अब आपकी टॉप 1 तीसरी आपकी आएगी एग्जॉस्ट टाइप पे टॉप कार्बेटर साइड पे। देखिए टॉप 1 आएगी। देखिए इसमें पहले हम वीडियो डाल चुके हैं, जाके आप एक बार देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं हमारे चैनल पे जाके सब्सक्राइब। ये देखिए हो गया आपका। अब देखिए हम आपको शुरुआत से फिर से समझाते हैं, ठीक है। आपको देखिए ये जो है आपकी ऑयल रिंग एम डब्लू बनाई है, एम बनाई है, ऐसे कोई दिक्कत नहीं है। तो देखिए एक रिंग आपकी यहाँ पर ऊपर, ठीक है, और दूसरी आपकी यहाँ पर है। टॉप 2 आपकी यहाँ आ गई है, टॉप 1 आपकी यहाँ आ गई है। ये सलेंसर साइड है आपका, ठीक है। ये कार्बेटर साइड है, सलेंसर साइड पे जो है ये आ गई आपकी, देखिए, ठीक है। ये मेरा प्रोसेस कंप्लीट हो गया। बाकी हम इसको सिलेंडर में कंप्लीट करते हैं, ठीक है। देखिए ये आपका हो गया, ठीक है, कार्बेटर साइड का डॉट टाइप का ये हो गया साइड का, ठीक है। ये सिलेंडर साइड का हो गया। यहाँ पर जो है आपकी ऑयल वाली रिंग है, ऑयल वाली एम बनाई एन बनाई, इससे कोई मतलब नहीं है हमें, ठीक है। दूसरी रिंग आपकी यहाँ पर है, ठीक है। तीसरी रिंग आपकी यहाँ पर है। अब टॉप 2 आपकी यहाँ आ गई। देखिए टॉप 2 आपकी ये यहाँ आ गई, यहाँ पर ये टॉप 2, ये टॉप 2 यहाँ पर लिख नहीं पा रहा, मतलब ये टॉप 2 यहाँ आ गया आपकी इस साइड पे, ठीक है। यहाँ पर टॉप 2 आ गया, ठीक है। उसका टॉप 1 आपकी यहाँ आ गई, ठीक है। यहाँ पर टॉप 1 यहाँ पर, मेरा मतलब समझाने का ये है। देखिए एम डब्लू कुछ भी बनाइए, तो मतलब दूसरी रिंग आपकी ये देखिए ऊपर है, तो थोड़ा यहाँ गैप आ जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, कोशिश तो करेगा यहीं लाने की, ठीक है। दूसरी रिंग ये टॉप 2 आपकी देखिए यहाँ आई है, ये देखिए आपको टॉप 2 दिख रही है यहाँ पर, तो ये आपकी टॉप 1 जा रहे हैं। आप मतलब समझ गए ना आपका। इसका बाकी कोई दिक्कत हो आगे और भी वीडियो बनाएंगे हम। ये वालसिल आपको ओरिजिनल डालनी चाहिए, ठीक है। ये वालसिल ओरिजिनल डालनी चाहिए। दो वालसिल है, ये देखिए, ठीक है। पहला प्रोसेस का वाशर जो तो चेक कर लीजिए, लगा नहीं लगा, किसी से हटता, किसी चिपका रहता है, हीट के हमारे चिपक जाता है, तो ज़्यादा गाड़ी हीट कर जाती है इसलिए चिपक जाता है, देखिए, ठीक है। उसके बाद हल्का सा जो है ऑयल लगा लीजिए, देखिए बैठा दीजिए, ठीक है। दूसरा प्रोसेस आपका ये बाल है, ठीक है। ये बाल में भी हल्का सा लिक्विड कर लीजिए, ऑयल लगा लीजिए, ये सीधा रहना था, ठीक है। एक दो बार इसको चला लीजिए जरूर, उसका सीधा। अब ये देखिए स्प्रिंग आपकी 2 स्प्रिंग है ये, ठीक है। अब इसमें आप समझ लीजिए इसमें उल्टा सीधा कैसे क्या सिस्टम होता है, आदमी लगा दे। देखिए ये स्प्रिंग का गैप देख रहे कम है यहाँ पर ये कम है आपका गैप, यहाँ देखिए ज़्यादा गैप दिख रहा है आपको, तो यहाँ पर देखिए ज़्यादा है, यहाँ पर कम है, यहाँ पर कम है, यहाँ पर ज़्यादा है। तो ये नीचे हिस्सा होना चाहिए, यहाँ पर नीचे। और इसका जो कट का देखिए निशान दिख रहा है उल्टा सीधा, यही होता है, ये जो है कम है तो ये नीचे रहता है, और ये निशान इसका इधर होना चाहिए, मुँह खुला जो हल्का स्प्रिंग का रहता है। और इसमें भी देखिए ऐसा ही है, इसमें कम गैप है, इसमें देखिए यहाँ पर ज़्यादा गैप है, देख रहे हैं, यहाँ कम गैप है, यहाँ ज़्यादा गैप है, तो ये भी ऐसे लगता है। और एक स्प्रिंग का मुँह उधर कर दीजिए, एक स्प्रिंग का मुँह उधर कर दीजिए, ये दबाव से बराबर बना रहेगा। ये देखिए ये है लॉक, ठीक है। ये 2 लॉक है आपके, ये इसमें हेड खुला रहता है इसका, इसमें तो ऐसे आराम से बैठ जाता है, इसमें इतनी कोई ज़रूरत नहीं है। आप इसमें कोई नीचे गोटी लगा लीजिए, कोई कपड़ा रोल करके लगा लीजिए, तो कोई दिक्कत नहीं है। जैसे आप कपड़ा भी लगा सकते हैं, इसमें गोटी भी लगा सकते हैं, ठीक। चलो देखिए इंजन बुशी लगा लीजिए, गोटी लगा ली, कपड़ा कुछ भी लगा ली, गोटी भी लगा सकते हैं ऐसे। अब से यहाँ पर ऐसे हेड कूलर से बैठता है, ऐसे बैठ जाते, देखिए ये देखिए हेड कूलर बिना बैठ गया, ये खुला हिस्सा इसलिए बैठ जाता है क्योंकि पुश आराम से कर लेते हैं, पैसन ऐसा स्प्लेंडर में तो हो नहीं पाता है। ये देखिए ये देखिए ये देखिए बाल खुलना, ये देखिए ये हो गया थोड़ा सा,
ये देखिए चढ़ाना सिलेंडर से पहले से ये जो है स्टेट चेक कर लिया करेगी, ये स्टेट ढीले रहेंगे तो कसता नहीं, ये स्टेट को कास से टाइट कर लिए प्लास से जो है इसको टाइट कर लीजिए। ये सब सारों चेक कर लीजिए, सारों चेक हो जाए। चारों चेक होगा उसका पैकिंग लगाइए। पैकिंग हो गई, उसका 2 डावल होती है इसकी, इधर में देखिए 2 डावल लगती है, इस तरफ जो है 2 डावल बस। उसके बाद ये सिलेंडर चला दिया जाएगा। पैकिंग हो गई, 2 डावल हो गई, पैड पहले से इसमें लगा है, टाइमिंग चाहिए पड़ी आपकी। देखिए सिलेंडर ये बैठ गया, ठीक है। सिलेंडर इस तो सिलेंडर के नीचे जो 2 डावल लगते हैं, यहाँ और एक यहाँ लगती है, ठीक है। इसमें जो है डावल एक यहाँ और एक यहाँ लगती है इस तरफ में, ठीक। ये देखिए इसका ये पैकिंग है। अब देखिए इसमें कोई वो है नहीं, तो इसमें पैकिंग का देखिए एक पैड लगता है पहले, ठीक है। ये पैड है, एक पैड लगता है। पैड आपका जो है ये अंदर एक होल होता है, वहाँ पर जाकर इसको बैठ जाना, इसको भाग से देख लेना चाहिए। हाँ पैड के देखिए तब ये पैकिंग, तो आपको पता ही है पैकिंग है कि बस में उल्टी सीधी उसमें कोई वो नहीं है, जो यहाँ पर सपोर्ट होता है पैड दबाने का, वो इसमें नहीं है, इसलिए ये देखिए बैठ गई। इसमें कुछ ना पेस्ट वेस्ट कुछ ना लगाइए, कोई ज़रूरत नहीं पेस्ट वेस्ट लगाने की, ठीक है। ये हो गया जो है, ये लग गया। अब इसका हेड देखिए, हमने आपको दिखाया था, जो है हमने आपको दिखाया था एक सेट करके, दूसरा भी ऐसे सेट होता है। अब उसके बाद जो है ये ढक्के में अपने लिक्विडेटिंग कर लिया, ऑयल डाल लीजिए इसमें। और इसमें तो कोई उल्टा सीधा तो होता नहीं, जाता है तो उसी साइड से है, मतलब एक ही साइड से, इसमें उल्टा सीधा कुछ होता नहीं है। और इसको आस्ते से एकदम देखिए, आस्ते से एकदम इसको बैठा लिए, बैठ गया, इसमें कुछ नहीं होता। मेन होता है देखिए इसका राकरों का, देख रहे हैं राकर, ये राकर आप देख रहे हैं, ये जो राकर है इसमें ठोकर देखिए, हल्की सी दिख रही ठोकर, देखिए इसमें ठोकर नहीं है, ठीक है। इसमें ठोकर ये इस साइड लगता है, देख रहे हैं आप, ये सलेंसर साइड पे, ये सलेंसर साइड ठोकर लगता है। जो डी कंप्रेसर होता है ना गाड़ी में, इसमें भी डी कंप्रेसर सिस्टम देते हैं, वैसे ही काम करता है ये वाला। कोई मिस्त्री क्या करते हैं, ये हमें बहुत सी गाड़ी पहले खोली थी, इसी में वाले इसको जो है रॉकर को इस तरफ लगा देते हैं, ये सिर्फ लगता है सलेंसर साइड पे लगता है। ये देखिए इसमें देखिए हल्का से देख रहे हैं नॉक है, इस पर कुछ नहीं है, ये इधर लगता है कार्बोरेटर साइड पे, ये इंटॉल साइड पे लगता है, ये एग्जॉस्ट साइड पे लगता है, इंटॉल साइड पे लगता है। ये देख रहे हैं, इस चीज़ को समझिए, ये बहुत आराम से देखिए। और पिन है जैसे आपकी पिन देखिए सब छेद दिख रहा है आपको, ये छेद, और इसका देखिए प्लेन है। लगा तो कर रही, कोई इससे दिक्कत नहीं होगी लगाने से, बस ये होता है कभी कोई मिस्त्री निकालता है तो निकालने उसको दिक्कत होगी, इसलिए निकालने के लिए होता है। 8 नंबर चूड़ी का नट लगता है, खींचने के लिए होता है ये। इसमें भी ऑयल लिक्विड कर लीजिए। कभी भी ये राकर जैसे पिन आराम से नहीं जा रही है इसे, तो इसको जो है आप इसको ढीला कर लीजिए, इसको ढीला करके थोड़ा सा इसको ढीला कर लीजिए, पिन आराम से चली जाएगी, इससे नहीं जाती है। इसको देखिए, ये देखिए एकदम स्मॉल सोली से चला गया, ठीक है। ये आपका प्रोसेस, मतलब जो हल्का सा इसमें रॉकर में जो पिन होती है वो इस तरफ आता है, इंटॉल हो गया, एग्जॉस्ट की तरफ नहीं आता है, ये इंटॉल की तरफ आएगा आपका कार्बोरेटर साइड से। इसमें तो कुछ वो नहीं होता है, ठीक है। और इसको भी इसे पिन ना जाए, इसकी भी पिन आपको बता ही दिया, ये पिन जो अंदर जाएगी अंदर साइड से, ये बाहर आएगी निकालने के लिए, समझ तो गए आप। ये भी देखिए ऐसे बैठेगा, जैसे ये भी ना जाए अंदर तो ये भी हल्का सा ढीला कर लीजिए, इसे ये देखिए ये ढीला कर लीजिए, ये आराम से चली जाएगी, ये देखिए आराम से चलेगी दोनों, ठीक है। बाकी रॉकर तो बाद में मिलाएंगे, इसके टैपेट एकदम। देखिए ये अभी भी टाइट है, इसको हल्का सा और ढीला कर लीजिए। इसको ढीला इसलिए कर लीजिए, जब इसको हेड जब 4 बोल्ट कसते हैं ना, तो थोड़ा सा टेम्पर और टाइट में और चढ़ता है, इसलिए इसको ढीला कर लीजिए पहले, बाद में टैपेट मिलाएंगे, ठीक है। देखिए ये जो हिस्सा आपका है केम का, तो ये ऊपर ही रहेगा, आपको पता ही है। अब जिसमें जो बोल्ट लगता है, देखिए हेड के 4 बोल्ट अब आसर देख रही है, सेम लग रहा है, खाली हल्का सा फर्क है, ये हल्का सा बड़ा है, इस पर थोड़ा ध्यान दीजिए। और देखो ये बोल्ट है केम का, बोल्ट भी ऐसे और भी थे फैन में लगे, तो इसमें उनका साइज सेम होता है, मतलब लग तो ज़्यादा, वो भी बोल्ट सेम है, ये भी बोल्ट सेम है, इस पर वासर देखिए हेड के 4 वासर और प्लस ये हल्का सा फर्क है। देखिए ये थोड़ा हल्का बड़ा है, ये यहाँ लगेगा, इसको पहले लगा लीजिए। कुछ लोग होते हैं बाद में लगाते हैं, भूल जाते हैं,
मैंने बहुत से लोगों को देखा है इसलिए बता रहे हैं, इसलिए पहले इसको कस लीजिए, ठीक है। देखिए इसको जो है कस लीजिए पहले। ये देखिए बोल्ट जो टाइट हो गया, उसके बाद यहाँ पर जो है सेविंग ब्लेड होती है, इसमें पेस्ट वेस्ट हम कुछ नहीं लगाते हैं। हल्की सी तो कोई बावरी वावरी है कुछ है टैकिंग है तो ये ब्लेड आप मार लीजिए ऐसे से, इससे क्या होता है फेस थोड़ा सा बराबर हो जाता है। हम इसमें देख रहे हैं आप, ये देखिए बस ये हल्का से कपड़ा मार दीजिए बस। इसमें कोई हमने पेस्ट नहीं लगाया ना इसमें पेस्ट लगाया। देखिए एक डबल यहाँ लगे एक डबल यहाँ लगे, हम दोबारा रिपीट कर रहे हैं इस बात को इसलिए। और देखिए इसमें कुछ नहीं लगाया है, ये सब आपका ऊपर रहेगा, ये सिलेंसर साइड में रहेगा, ठीक है। ये नहीं, ये देखिए आराम से बैठ गया, इसमें कुछ नहीं करना है, ना ठोकना ना ठाकना। ये 4 वाशर आपके रहेंगे, ठीक है। 1 2 3 4। ये देखिए नट, ये नट आप देख रहे हैं, ये चारों नट लग गए। ये देखिए जो है ये सामने सामने बोर्ड कसने दीजिए, सामने सामने पहले, ये सामने फिर ये सामने। ये देखिए ये सब के चारों टाइट कर लीजिए बराबर से एकदम, इधर इधर ये फिर ये ऐसे करके। फिर जो बोल्ट देखिए लगाएंगे हमने कसना, ठीक है। उनको एकदम आखिरी में कसना चाहिए, मतलब ये 4 कसने के बाद। देखो ना, ये देखिए बराबर से देखिए कस गया आपका, उसके बाद कस गया, जैसे कस गया उसको स्टैंड लगाए पहले, उसके बाद टाइमिंग मिलाएंगे, उसके बाद इसकी टाइमिंग मिलाएंगे। और ये देखिए ये जो देख रहे हैं आप, ये हिस्सा ये इधर से लगेगा आपको स्प्रिंग साइड से, ये जहाँ स्प्रिंग लगती है वो साइड पे ठोकर आती है वाली, ये ज़्यादा जाता है। कटर पिन जो बासा इधर से लगता है इसका, ठीक है। ये इधर से जाएगा आपको, ये देखिए रुक गई। यहाँ एक वाशर लगता है, काटर पे लगती है, वाशर ऐसे लगाए जिस मतलब वाशर हिले नहीं, इसलिए काटर पे वाशर, ठीक है। यहाँ बाद में लगाएंगे। ये मैग्नेट का वाशर और ये वाशर थोड़ा सेम होता है, हल्का फुल्का फर्क रहता है छोटे बड़े का। ये यहाँ लगेगा वाशर, ये चीरा पिन है काटर पिन, दोनों चीज़ बोलते हैं इसको। ये देखिए स्टैंड पिन स्टैंड लग गया, बचा टाइमिंग। इसकी टाइमिंग देखिए, ये है आपकी टाइमिंग, टाइमिंग मिलाने के लिए ये देखिए। और ये देखिए, ठीक है। ये हल्का सा ऐसे पकड़ना पड़ेगा हाथ से आपको, ये जरूर पकड़ेंगे भी रुकेगा इसे ना। अकेले पर किसी को सपोर्ट के लिए पकड़वा लीजिए, क्योंकि हल्का से छोड़ने के ऐसे हो जा रहा है, इसलिए सपोर्ट के लिए इसको पकड़ा लीजिए इसे, ठीक है। ये देखिए ये ऊपर रहना चाहिए, ये ऊपर रहना चाहिए। तो ये देख रहे KWP, ये और ये इस पल्ले के इस पे रहना चाहिए। देखिए मैं आपको भी दिखा रहा हूँ, एक बार में देखिए ये भी हल्का सा फर्क दिख रहा है इसमें ना, एकदम बराबर पे से होना चाहिए। इसके लिए जो है आपको थोड़ा सा पॉकेट बाहर निकाल के, कुछ नहीं बस हल्का सा ये चैन जो है ये ऐसे, ये देखिए एकदम परफेक्ट आया। ये एकदम परफेक्ट रहना चाहिए, देखा आपने, ठीक है। उसके बोर्ड लगाते हैं, ये आपके देखिए 8 नंबर के 2 बोल्ट हैं, इसमें लगेंगे। और जो के में एक नोक हल्की सी होती है, वो के जो पीछे ऊपर होता है नोक टाइप का, वो ऊपर आता है इस साइड पे। और ये देखिए टाइमिंग का मकसद मेरा ये था, हल्की सी टाइमिंग अभी जो देखेंगे ये टाइमिंग, क्या देखिए हल्की सी ये ऐसे रहती है, ये हल्का सा बिल्कुल यहाँ ऊपर गैप आता है, तो एकदम एको नहीं कर पाएंगे इसके टाइम, क्योंकि छोड़ने में भागता है ना, इसीलिए छोड़ने के हिसाब से देखिए सही आ रहा है। तो टाइमिंग के हिसाब से देखेंगे तो ये ऐसे एकदम हल्की सी एको ऊपर गैप होता है हल्का सा, तो देखिए एकदम बराबर है। इसको जो है देखिए दोनों को हल्के हल्के हाथ से कसिएगा, ज़्यादा हपक के नहीं कि टूट जाएंगे, बहुत नाजुक होते हैं। अब ये देखिए टॉप कवर है, टॉप बिल्कुल साफ, ये छेद जरूर साफ, क्योंकि लोग पेस्ट वेस्ट लगा देते हैं, ये छेद जाम हो जाता है, वहाँ सब क्लियर। ये छेद भी जरूरी साफ करना है, यहाँ से देखा चढ़ता है, ये फेंकता है कि मिलाकर ऊपर आए, तो ये छेद में पेस्ट वेस्ट भर जाता है, तो ध्यान दीजिए हेड वेटिंग नहीं लगे, तो कोई पेस्ट नहीं कोई कुछ नहीं। भाई ये 2 बोल्ट है इसके, इसमें आयल सील लगती है 2, ये देखिए आयल सील इसमें 2 लगी हुई है, कितना बोल रहा हूँ मैं आपको, ये इसमें कोई पेस्ट नहीं कुछ नहीं। देखिए ये बोल्ट जो है
अब इसको बढ़िया देख लो, ज़्यादा टाइट भी नहीं ज़्यादा ढीले भी नहीं। चूड़ी इसकी कभी कभी किसी की चूड़ी ख़राब होती है तो मिस्त्री क्या करते हैं, चूड़ी नहीं बनवाते, हाथ लगा ठोक के लगा देते हैं। जब इसकी चूड़ी ख़राब हो तो खास करके इसके अंदर की चूड़ी बनवा लीजिए, पत्ती में ना लगाइए ना कोई वो लगाइए, तो ढीला छोड़ने से आज यहाँ से टपकता रहेगा तो फायदा नहीं, इंजन ऑयल खत्म होगा। इसलिए चूड़ी से ख़राब हो जाती है, बहुत सी गाड़ी में हो जाती है, इसलिए हम कह रहे हैं कि चूड़ी मार लीजिए, क्योंकि दोनों बोल्ट आपस में टाइट है आपके, ठीक है। अब उसके बाद फिर आगे फ्रेशनर की बारी आपकी। ये देखिए ये बोल्ट है इसका, इसमें ओरिंग होती है यहाँ पर, ये ओरिंग लगाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आज यहाँ से भी लीक करता है। पहले यहाँ पर देखिए ओरिंग लगी है, देख लीजिए ओरिंग लगी होनी चाहिए। उसके बाद इसको लगाने से पहले ये देख रहे हैं ये आपका काम कर रहा है। इसका काम क्या है, टाइमिंग चेंज करना। इससे ओरिंग थोड़ी देर नए में लगा दी, इसको छोड़ दीजिए तो धीरे धीरे जितनी घिसती आती है उतना उतना ही निकलता जाता फुल हो जाएगा। उसको जो है ऐसे डाउन करके लगाइए ना, डाउन करके देखिए इसमें पैकिंग लगी है। तो इसके दो बोल्ट जो होते हैं देखिए फुल चूड़ी के बोल्ट होते हैं इसके, इतने बड़े फुल चूड़ी के, ठीक है। डाउन कर लिया, इसको उसमें लगा दीजिए। इसमें देखिए एरो भी बना होता है यहाँ पर, बाकी एरो से कोई दिक्कत नहीं, बस पैकिंग और बोल्ट, ये दोनों बोल्ट आपके ये, ठीक है। इसको बराबर से दोनों तरफ से बराबर से हल्के हल्के हाथ से इसको टाइट कर दीजिए, ज़्यादा हल्का हाथ भी नहीं ज़्यादा भारी हाथ भी नहीं, ठीक है। उसके अंदर आपको इसको जो है डाउन कर दीजिए, डाउन हो गया, ये आया ये डाउन, ये आया ये डाउन, ठीक है। ये डाउन हो गया अपने आप, ये बस पेज में गाड़ी स्टार्ट वाला, बस एक दो पेज करके इसको टाइट कर दीजिए बस। अब देखिए इसमें जो है इंजन बुश के ख़राब थे, इसलिए हमने इसके इंजन बुश नए लाए, तो ये इंजन बुश लगेंगे, ठीक है इसमें। अब इसका बात देखिए ये इंजन बुश के ख़राब से हमने पहले निकाल लिए, अब इसमें इंजन में नया ऑयल लगा के आगे हम आपको जब गाड़ी में चढ़ाएंगे उसको कहेंगे अब क्या बोल। इंजन बुश इधर चेक कर लेते हैं, और जब इंजन उतराइए तो इंजन चेक कर लिए, ख़राब हो तो बदल दिए, ज़्यादा महंगे बुश भी नहीं होते हैं, ठीक है। एक बुश आपका साको पीछे वाला होता है जो देखिए ये भी एकदम से गाड़ी बैलेंस बिगड़ता है, गड्ढे में खड़ा आवाज़ करती है, इसीलिए बुश भी चेक कर लिए, वो सही था, ये दोनों गड़बड़ थे, तो इसीलिए दोनों को हम डाल देंगे, ये ज़रूरी चेक कर लेगा, ठीक है।